في مهد فاطمة فما أعلاها المهد يشرق من ثلاث مطالع في مهد فاطمة فما أعلاها هي بنت من هي بنت من هي زوج من هي زوج من هي أم من هي أم من من ذا يداني في الفخار أباها من ذا يداني في الفخار أباها من ذا يداني في الفخار أباها. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. بارگاہ ملکوتی امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے الفاطمیہ انٹرنیشنل کوئز کی قراندازی کی تقریب میں صحن حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. حسب عادت قراندازی کی تقریب سے پہلے اعداد و شمار کو بیان کرنا ضروری سمجھتے ہیں. اس کوئز میں مجموعی طور پہ 6597 افراد نے شرکت کی. یہ کوئز 8 زبانوں میں منعقد کیا گیا تھا. جو زبانیں یہ ہیں: عربی، اردو، گجراتی، ہندی، فرانچ، فارسی، انگلش اور آذربائیجان کی زبان. آذری سے لوگوں نے اور مومنین نے اس کوئز میں شرکت کی تھی. جیسا کہ آپ کی خدمت میں بیان کیا ہے کہ مجموعی طور پر اس کوئز میں 6597 افراد نے شرکت کی ہے، جن میں سے مکمل 100 نمبر لینے والوں کی تعداد 903 ہے. اس کوئز کا دورانیہ 2 ماہ سے زائد تھا اور آج صحن حضرت فاطمہ حرم امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے اس کوئز کی قراندازی کی تقریب میں اپنے معزز مہمانان گرامی کی ہمراہ اس کوئز میں شریک ہو رہے ہیں. آئیے اس کوئز میں باقاعدہ طور پہ شریک ہوتے ہیں اور ان خوش نصیبوں کے ناموں کا انتخاب اور چناؤ کرتے ہیں کہ جو حرم حضرت امیر المومنین حضرت عباس، حضرت امام حسین اور سامرہ سے مقدس اور نایاب انعامات کو جیتنے کی سعادت حاصل کریں گے. اس کوئز میں مجموعی طور پہ 114 انعام تقسیم کیے جائیں گے، یعنی 114 وہ افراد ہوں گے کہ جن کے ناموں کا ہم چناؤ کریں گے. پہلا انعام 10 عدد ہے، جو شبیہ ذوالفقار امیر المومنین صلوات اللہ وسلام علیہ ہے، جو امیر المومنین کے حرم سے تیار کردہ ایک مقدس اور نایاب لکڑی کی شکل میں شبیہ ذوالفقار بنائی گئی ہے. 10 وہ خوش نصیب ہوں گے جنہیں یہ تلوار پہلے انعام کی صورت میں دی جائے گی. آئیے ان 10 افراد کے ناموں کا انتخاب کرتے ہیں، جس کے لیے میں جناب سید سے التماس کروں گا کہ وہ ان 10 خوش نصیبوں کے ناموں کا انتخاب کریں. پہلا خوش نصیب ذاکر حسین احمد سعید، جن کا تعلق انڈیا سے ہے. انہوں نے شبیہ ذوالفقار امیر المومنین صلوات اللہ وسلام علیہ جیتنے کی سعادت حاصل کی ہے. پہلے انعام کا دوسرا خوش نصیب زوباریہ ماہین شاہ ہیں، جنہوں نے حرم امیر المومنین سے یہ مقدس تلوار جیتنے کی سعادت حاصل کی ہے. پہلے انعام کا تیسرا خوش نصیب بطول سجاد رضا ہیں، جن کا تعلق پاکستان سے ہیں. انہوں نے حرم امیر المومنین سے یہ مقدس تلوار جیتنے کی سعادت حاصل کی ہے. چوتھا خوش نصیب عتیقہ آصفہ آصف علی ہیں، جنہوں نے حرم امیر المومنین سے مقدس تلوار کو جیتنے کی سعادت حاصل کی ہے. پانچواں خوش نصیب عظمیٰ بطول سید ریاض حسین، جن کا تعلق پاکستان سے ہے. انہوں نے حرم امیر المومنین سے مقدس تلوار کو جیتنے کی سعادت حاصل کی ہے. چھٹا خوش نصیب تنویر جہان سردار حسین، جن کا تعلق انڈیا سے ہے.
उन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से मुकद्दस तलवार को जीतने की सआदत हासिल की है। आठवां खुशनसीब सैयद कमर रिदा रिदवी सैयद रिदा हुसैन रिदवी हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने मुकद्दस तलवार को जीतने की सआदत हासिल की है। नवां खुशनसीब जिल्ले हुमा, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से मुकद्दस तलवार को जीतने की सआदत हासिल की है। नवां खुशनसीब नौशीन फ़ातिमा ग़ुलाम अब्बास, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने हरम अमीरुल मोमिनीन से मुकद्दस तलवार को जीतने की सआदत हासिल की है। दसवां और आखिरी खुशनसीब मोहम्मद दरगाम सैयद मंज़र, जिन्होंने हरम अमीरुल मोमिनीन से मुकद्दस तलवार को जीतने की सआदत हासिल की है। ये वो 10 खुशनसीब हैं कि जिन्होंने पहला इनाम जीता है, और हम हरम अमीरुल मोमिनीन से उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं। अब आते हैं दूसरे उन 15 नामों के इंतखाब के लिए कि जिन्होंने हरम अमीरुल मोमिनीन सलावातुल्लाह वसलामु अलैह के अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल करेंगे, जिसके लिए मैं अपने मेहमान खसूसी हरम अमीरुल मोमिनीन में नशर व इशात का जो शोबा है उनके मसूल से ये दरख्वास्त करूंगा कि वो कुरानदाजी में उन 15 नामों के इंतखाब करें। फ़ज़ल से सैयद तज़ीफ़ हाशमी, जिन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। दूसरे नाम का दूसरा खुशनसीब ज़रफ़शां अरशद अरशद हुसैन, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। इन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से मुकद्दस अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल की है। तीसरा वो खुशनसीब जिन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, बिलाल हुसैन ग़ुलाम शब्बीर हैं। चौथा खुशनसीब अज़रा बीबी मीर हुसैन शाह, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। पाँचवा खुशनसीब हुसैन मेहदी ज़ुल्फ़िकार हैदर हैं, जिन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। छठा वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, सैयद मोहम्मद शिराज गाज़मी हैं। सातवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, नूर अली मोहसिन रज़ा हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। आठवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, सैयदा ज़ैनब ज़हरा हैं। नवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, महक फ़ातिमा सैयद मुबशर हुसैन, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। दसवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम जीता, ज़ैन अब्बास अख्तर अब्बास, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। ग्यारहवां वो खुशनसीब जिन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, मलिक हम्माद अली मलिक लियाकत अली, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। बारहवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, माहा फ़ातिमा यावर मेहदी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। तेरहवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, मोहम्मद रज़ा नईम रज़ा, जिन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल की है। चौदहवां वो खुशनसीब सैयद नबील इमरान काज़मी सैयद ज़ैद हुसैन शाह हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता। पंद्रहवां वो खुशनसीब जिसने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीता, सैयदा हन्नाना अकील नकवी हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। ये वो 15 खुशनसीब हैं जिन्होंने हरम अमीर अलमोमिनीन से अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल की है, और हम उन्हें इस खुशी के मौके के ऊपर मुबारकबाद पेश करते हैं। आइए अब उन 5 खुशनसीबों के नामों का इंतखाब करते हैं कि जो हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल करेंगे, जिसके लिए मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी में से जनाब शेख की खिदमत में दरख्वास्त करूँगा
कि वो उन नामों का इंतखाब करें। फ़ज़ल शेख, पहला वो खुश नसीब कि जिसने हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गुम्बद मुबारक के अलम को जीतने की सआदत हासिल की है, वो हैं इरफान हैदर ग़ुलाम मोहम्मद, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। दूसरा वो खुश नसीब जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गुम्बद के मुतबर्रक अलम को जीतने की सआदत हासिल की है, वो तय्यबा ज़हरा ग़ुलाम शब्बीर हैं। चौथा वो खुश नसीब जिसने हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से तीसरे इनाम की शक्ल में अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल की है, वो रिदा ज़हरा तारिक मसूद चीमा हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। तीसरे इनाम का चौथा वो खुश नसीब जिसने हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल की है, वो अनीला मकसूद अली हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। पाँचवा वो खुश नसीब जिसने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अलम मुतबर्रक को जीतने की सआदत हासिल की है, वो हिरा मोहम्मद अनवर हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। ये वो पांच खुश नसीब थे कि जिन्होंने हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुतबर्रक अलम को जीतने की सआदत हासिल किए। अब आते हैं उन पांच अफराद की तरफ के जो पहली दफ़ा हज़रत इमाम हसन अस्करी, हज़रत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के गुम्बद के मुतबर्रक अलम को जीतने की सआदत हासिल करेंगे। आइए एक मरतबा फिर हम जनाब सैयद की खिदमत में हाजिर होते हैं और वो उन पांच खुश नसीबों के नामों का इंतखाब करेंगे कि जो सामर्रा से अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल करेंगे। चौथे नाम का पहला खुश नसीब अहमद रज़ा ग़ुलाम अकबर हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। इन्होंने सामर्रा से गुम्बद मुबारक के अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। चौथे इनाम का दूसरा खुश नसीब आमिना बीबी हक नवाज हैं, जिन्होंने सामर्रा से गुम्बद मुबारक को जीतने की सआदत हासिल की है। चौथे इनाम का तीसरा खुश नसीब फ़ातिमा वरियाला शौकत वरियाला हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने सामर्रा से अलम मुबारक को जीतने की सआदत हासिल की है। चौथे इनाम का चौथा खुश नसीब मोहम्मद तकी इम्तियाज़ हुसैन हैं, जिनका ताल्लुक उम्मान से है और उन्होंने सामर्रा के मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। चौथे इनाम का आखिरी और पांचवा खुश नसीब आरजू फ़ातिमा हैं, जिन्होंने सामर्रा के मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। ये वो पाँच खुश नसीब थे जिन्होंने सामर्रा से पांच मुकद्दस अलम को जीता। और अब आते हैं पांचवें इनाम में उन नामों के इंतखाब के लिए कि जो हज़रत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़रिए मुकद्दस पे रखे गए पांच मुकद्दस अलम को जीतने की सआदत हासिल करेंगे। उनके लिए भी जनाब सैयद से दरख्वास्त करूँगा कि वो उन पांच नामों का इंतखाब करें। पहला खुश नसीब कुद्दूस फ़ातिमा ग़ुलाम अब्बास हैं कि जिन्होंने हज़रत अब्बास के ज़रिए मुबारक पे रखे गए अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। महक मजहर हुसैन, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, उन्होंने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के ज़रिए मुकद्दस पे रखे गए अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। इफ़त ज़हरा लियाकत अली, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, उन्होंने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़रिए मुबारक पे रखे गए अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। कल्ब अब्बास फ़ज़ल अब्बास, जिन्होंने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़रिए पे रखे गए अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। समर रोशन अली, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, जिन्होंने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़रिए पे रखे गए अलम को जीतने की सआदत हासिल की है। इसके बाद हरम अमीरुल मोमिनीन से 50 उन खुश नसीबों के लिए 50 संगे मरमर के इंतखाब किया गया है, उन्हें उनकी खिदमत में दिया जाएगा और ये छठा इनाम होगा। इस छठे इनाम में 50 खुश नसीबों को हज़रत अमीरुल मोमिनीन सलावातुल्लाहि वसलामु अलैहि की तरफ से संगे मरमर का मुकद्दस पत्थर जीतने की सआदत हासिल होगी। आइए उन नामों का इंतखाब करें। هي الدعاء والقبول فيها العفاف
يقرأ قرآن الحجاب عجز الكلام والكتاب يقرأ قرآن الحجاب عجز الكلام والكتاب أميرة للعفة سيدة للنسوة أميرة للعفة سيدة للنسوة أم أبيها والكل فيها يستنير روح تسامى شمس أضاء. ये वो 50 अफराद थे कि जिन्होंने हरम अमीरुल मोमिनीन सलावातुल्लाहि वसलामु अलैहि से मुकद्दस पत्थर को जीतने की सआदत हासिल की है। अब आते हैं उन 12 नामों के इंतखाब के लिए कि जो हरम हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम से मुकद्दस अंगूठी को जीतने की सआदत हासिल करेंगे। अलफातमिया इंटरनेशनल क्विज़ का आखिरी इनाम जो हरम अलवी से तैयार करदा नायाब लकड़ी और बेहतरीन सिनरी की शक्ल में 12 खुश नसीबों की खिदमत में पेश किया जाएगा। في مهد فاطمة فما أعلاها المجد يشرق من ثلاث مطالع في مهد فاطمة فما أعلاها هي بنت من هي بنت من هي زوج من هي زوج من هي أم من هي أم من ये वो 12 खुश नसीब हैं कि जिन्होंने हरम अमीरुल मोमिनीन से मुकद्दस और बाबरकत लकड़ी से तैयार करदा नायाब तोहफे और सिनरी को जीतने की सआदत हासिल की है। हम अपने मुअज्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल कर इस महफिल को रौनक बख्शी। आखिर में हम तमाम खुश नसीबों को मुबारकबाद पेश करते हैं कि जिन्होंने हरम अमीरुल मोमिनीन से और दीगर रोज़ाए मुकद्दस से मुकद्दस इनामात को जीतने की सआदत हासिल की है, और तमाम वो मोमिनीन व मोमिनात जिन्होंने इस क्विज़ में शिरकत की है उनके लिए हरम अमीरुल मोमिनीन हज़रत अमीरुल मोमिनीन सलावातुल्लाहि वसलामु अलैहि हज़रत इमाम हुसैन हज़रत अब्बास और सामर्रा में 2 रकत नमाज और उनकी नियाबत में ज़्यारत अदा की जाएगी। और उन तमाम मोमिनीन के हम शुक्र गुज़ार हैं कि जिन्होंने दामे दिरमे सुखने इस क्विज़ की नशर व इशात में भरपूर तरीके से हिस्सा लिया। दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला हम सब की इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और जनाब सईदा की मारिफत और उनकी शफात से बहरमंद फरमाए। व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन। मन ला युदानी फिल फखार अबा